आर यू एंजॉयिंग? उई हुई हुई। यस यस ऋषा, खड़े होके गिर, यहाँ पे गिर भी नहीं सकते। वेरी गुड। खड़े होके जोर जोर से बर्फी की तरह। आप समझ लो, बर्फी बन गई है। पीछे होके वो आखिर में जाओ, आखिर में पीछे होके दरमियान में चली जाओ। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। खड़े होके हुई। आहा आहा आहा, बहुत अच्छे, बहुत अच्छा। आ सकते हैं, आगे डेंजर होता है। अंदर नहीं जा सकते ऋषा, ये डेंजर है। ऋषा मेरा हैंड पकड़े। Hello monkey, how are you? Hello monkey, how are you? Mozam, say hello to monkey. Hello, you are very monkey. Mozam, look at that. Hello monkey. Is the lion sitting in his den? Can you see? Tiger. It's a tiger. Do you see? This is hello. Hello. He's angry. Hello. Mama, there are not a tiger. Hello. Yes, there is no tiger. It's just the lion. What is he saying? What is he trying to do? I think he's feeling hot. इसको eat करना है। इसको eat Hello. करना है। He wants to eat something. He's हमको eat करना है। हमको That's why नहीं। they have put two birds, right? This is Puma lion. Okay. Hello, lion. आया पूबा लाया। Hello Puma. मुझे स्लाइड लेनी है। He's taking fast मामा breath. मुझे स्लाइड लेनी है, स्लाइड। Risha, you want it first? चारसी पकड़ो। चारसी पकड़, छोड़ नहीं। अच्छा कल नहीं अच्छी। क्या मैं आगे बैठूं? आप थोड़ा सा आगे जाके देख सकती हैं, लेकिन अभी आएगा हवा के साथ, ये घूमेगा ना फिर आएगा ना, तो ऐसा मैंने बोट के साथ थोड़ा आगे जाके देख लो। करना है। बोट के साथ तो अब नहीं चलते ना, अभी आएगा। ये देखो अब हमारी तरफ आ रहा है। नहीं आ रहा। ऐसा वो देखो अब आएगा आने वाला है। इसलिए अंकल ने चलाया ना ताकि हम गीले ना हो। वो देखो अंकल ने कहा ऋषा गीली हो रही है, उन्होंने मूव कर दिया।